बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम। आजकल मौसम आप जानते हैं कि चेंज हो रहा है और जैसे ही हम गर्मी से सर्दी में जाते हैं तो अक्सर अमूमन होता क्या है कि बहुत ज़्यादा खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और इतनी शिद्दत की खांसी होती है कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि खांसी करते करते आपको उल्टी भी आ जाती है। गले में बहुत ज़्यादा दर्द होती है और आजकल वैसे ही आप जानते हैं कि जैसे ये मौसम आता है, जैसे ही अक्टूबर का एंड और नवंबर स्टार्ट होता है, तो स्मोक का भी थोड़ा-सा इश्यू स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से खाँसी और नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा आम हो जाता है। बहुत से सिरप, बहुत सी एंटीबायोटिक लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा एंटीबायोटिक से भी फ़र्क नहीं पड़ता। तो बहुत से लोग आते हैं और पूछते हैं कि जी कोई ऐसा टोटका बता दें या कोई ऐसा सिरप बता दें, जो कि सेफ़ भी हो, जिसका पीने से नुकसान भी ना हो और जिसका पीने से हमें फ़ायदा भी हो। तो आज आपके लिए एक सिरप लेके आया हूँ। बहुत से सिरप आपने देखे होंगे, बहुत से सिरप आपने पिए भी होंगे जो खाँसी को रिलीफ़ देते हैं, लेकिन एक ऐसा सिरप है जो बहुत ही ज़बरदस्त है और बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जिसका नाम है जी तूत सिया सिरप। अब तूत सिया सिरप में भी बहुत से सिरप आते हैं, जिसमें करशी कंपनी बनाती है, जिसमें हमदर्द बनाती है, जिसमें मरहबा बनाती है। लेकिन इनमें जो टॉप का सिरप है, जो मैं जिसको रिकमेंड करूँगा, शायद आप इससे इत्तेफ़ाक ना करें, लेकिन मैंने जो जितने भी लोगों को इस्तेमाल करवाया है, इवन ख़ुद भी इस्तेमाल किया, तो जो रिज़ल्ट इसका मिला है वो किसी का भी ना मिला। वो ये है जी लासानी का शरबत तूत सिया प्लस मुलट्ठी। अब मुलट्ठी जो होती है, मुलट्ठी आपके गले के लिए, गले में जो इन्फेक्शन होती है, जो गले में खांसी होती है, रेशा होता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। बाकी सारे सिरप जितने भी हैं वो तूत सिया प्लेन आता है, लेकिन ये आता है प्लस मुलट्ठी के साथ। ये अगर आप 1 चम्मच पीते हैं, ये आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, इवन प्रेगनेंसी में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अगर आप 1 चम्मच देते हैं दिन में 3 दफ़ा, तो आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आपको पीते-पीते बहुत ज़्यादा रिलीफ़ मिलेगा। अगर रात को सोते वक़्त और सोते वक़्त आपको बहुत ज़्यादा खांसी होती है, तो आप एक प्याली जो है वो थोड़ा-सा गर्म पानी लें और उसमें 1 से 2 चम्मच इसके डाल के गरम-गरम उसको पिएँ, तो आपकी टकोर भी मिलेगी, आपका गले में जो आपकी ख़राश होती है, ख़ारिश होती है, वो भी ठीक होगी और आपकी खांसी भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो ये सिरप जो है आपके लिए मैं रिकमेंड करूँगा कि शरबत तूत सिया प्लस मुलट्ठी लसानी वालों का, ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये दिन में 3 दफ़ा, 4 दफ़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी खांसी जड़ से ख़त्म कर देगा।